दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल के ब्लॉग्स। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ भदावना वाटरफॉल। तो चलते हैं भदावना वाटरफॉल। तो गाइस फाइनली हम आ चुके हैं भदावना वाटरफॉल और ये देखिए यहाँ का व्यू। हम चल रहे हैं अंदर। और ये देखिए ये है यहाँ का वाटरफॉल झरना। यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, लिखा है कृपया जूता चप्पल पहनकर न नहाएं। अब हम चल रहे हैं ऊपर मंदिर पे। ये है अंदर से दिखाता हूँ आपको। ये देखिए और हम चलते हैं ऊपर की साइड।
देखिए ये हम निकल रहे हैं पानी में से। ये यहाँ पर पानी है, पानी चारों तरफ ऐसा लग रहा है पानी खींच रहा है हमको। माना जाता है यहाँ पर सांप बिच्छू बहुत निकलते हैं, लेकिन वो किसी को खाते नहीं हैं, क्योंकि यहाँ पर शंकर भगवान का जो मंदिर है, तो इसीलिए कोई उनको ये खाते नहीं हैं। गाइस हम चल रहे हैं वापस। देखिए पानी फिर से बस उसी पानी में से निकलना पड़ रहा है मुझे, और कोई रास्ता नहीं है यहाँ पर निकलने के लिए। इतना मस्त व्यू एकदम से। ये यहाँ से होते हुए पानी जाता है सीधा झरने में। झरना यहाँ से पानी होते हुए यहाँ से पानी आ रहा है, नीचे जा रहा है झरने में। लोग बाग नीचे नहा रहे हैं, फोटोग्राफी भी कर रहे हैं, तो बहुत दूर दूर से लोग आ रहे हैं। जो ग्वालियर का जिले का ग्वालियर एरिया का माना हुआ वाटरफॉल है, सबसे बेस्ट वाटरफॉल है ग्वालियर ज़िले में। अब वीडियो लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगा जाना कैसे है, कैसे पहुंचना है, कौन सी रास्ता है, कहाँ से जाना है, वो सब भी दिखाऊंगा मैं आपको। ये हम चल रहे हैं नीचे वापस, और जो मंदिर के दर्शन मैंने आपको करवाई थे, अब हम चल रहे हैं नीचे। गाइस सब हम चलते हैं वापस। ये पानी यहाँ से निकल कर जा रहा है, इधर देखिए, इधर जाता है पानी। ये पुल है, इसको क्रॉस करते ही ऋषिकेश का